सूरज, चलो हम लोग शादी कर लेते हैं। हाँ बेबी। लेकिन मैं तुमको सिर्फ फेसबुक में देखी हूँ, एक बार अपना मुंह दिखा दो। काले से डर गए क्या? हमें काले हैं तो क्या हुआ दिल वाले हैं, हमें काले हैं तो क्या हुआ दिल वाले हैं, हम तेरे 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 चाहने वाले हैं। मैं तुम जैसे काला कलूठा से शादी नहीं करूंगी। अगर शादी करना है तो जा पहले गोरा हो गया। अभी बता दे भाई। Give me some time to think. I'm in the bathroom looking at me. Facing the mirror is all I need. असंभव, अभी गोरा लग रहा है। चलो अब शादी करते हैं। अरे बेबी तुम ठीक तो हो ना?